तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप देख रहे हो अपने पीछे अपना ट्रैक्टर है। तो आज इसकी वॉशिंग करेंगे भाई यहाँ पर थोड़ी। तो वॉशिंग का काम है भाई इसकी थोड़ी। ये टायर साफ करेंगे भाई थोड़ी इसके। मिट्टी लग रही है तो अंदर की वॉशिंग करेंगे, इसकी पंप पट्टी करेंगे। तो थोड़े से दिन में आप लेने वाले हैं नया ट्रैक्टर। तो जल्दी से जल्दी आप ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं भाई बाहर। तो दोनों टायर की वॉशिंग करेंगे ट्रैक्टर की। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। चाबी लेकर आज के भाई तो ट्रैक्टर बाहर निकालना गया अपना एक भाई आने लग रहा है भाई फ्री से बिना किसी देरी के ट्रैक्टर बाहर निकालते हैं। भाई संभालना एक ट्रैक्टर बाहर निकाल कैमरा मार। कर दे चल बंद ड्राइंग करना इसमें क्यों बना वीडियो।